हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे क्लास 10th जनरल इंग्लिश के चैप्टर 5 द स्नीज सेक्शन ए सेक्शन बी में क्वेश्चन डिवाइडेड हैं। तो हम लोग फर्स्ट को देखेंगे। पहले फर्स्ट क्वेश्चन है आपका सेक्शन ए का। तो 7 क्वेश्चन है, 1 बाय 1 हम कवर करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन, हु वाज चेरबियाकॉफ? चेरबियाकॉफ कौन था? तो ही वाज अ माइनर ऑफिसर, वो एक छोटा अधिकारी था। क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट वाज चेरबियाकॉफ डूइंग इन द ओपेरा हाउस? चेरबियाकॉफ जो था वो ओपेरा हाउस में नाट्यगृह में क्या कर रहा था? तो इसका आंसर है इन द ओपेरा हाउस। ओपेरा हाउस में चेरबियाकॉफ वाज वाचिंग द फेमस ओपेरा, वो एक प्रसिद्ध नाटक देख रहा था। क्वेश्चन नंबर 3 है, व्हाट हैपेंड इन द ओपेरा हाउस? ओपेरा हाउस में क्या हुआ था? तो उसने छींका था, तो इसका आंसर भी यही होगा। इन द ओपेरा हाउस ही हैड स्नीज्ड, उसने छींक दिया था। ठीक है। क्वेश्चन 4 है आपका, व्हाई डिड चेरबियाकॉफ फील अशेम्ड? चेरबियाकॉफ को शर्मिंदगी क्यों महसूस हुई थी? तो इसका आंसर है चेरबियाकॉफ फेल्ट अशेम्ड। चेरबियाकॉफ ने शर्मिंदगी महसूस की। क्यों? क्योंकि he had sneezed on an old man, क्योंकि उसने एक बूढ़े आदमी के ऊपर छींक दिया था। ठीक है। नेक्स्ट है आपका, who was the person on whom चेरबियाकॉफ sneezed? वो व्यक्ति कौन था जिसके ऊपर चेरबियाकॉफ ने छींक दिया था? तो ही वाज जनरल ब्रिजरोव, वो जनरल ब्रिजरोव था। क्वेश्चन नंबर 6 है, व्हाट डिड चेरबियाकॉफ थिंक आफ्टर स्नीजिंग? छींकने के बाद चेरबियाकॉफ ने क्या सोचा था? तो इसका आंसर है ही थॉट, उसने सोचा दैट की जनरल वाज नॉट चीक, जनरल है उसका चीक तो नहीं, बट लेकिन इट वाज awkward, लेकिन ये भद्दा है। ही मस्ट अपोलोजाइज, और उसे क्षमा मांगनी चाहिए। यहां आई मस्ट अपोलोजाइज, और उसे इसे क्या है, क्षमा मांगनी चाहिए। व्हाट डिड चेरबियाकॉफ वाइफ एडवाइस हिम? चेरबियाकॉफ की पत्नी ने उसे क्या सलाह दी थी? इसका आंसर है शी एडवाइस हिम टू गो टू जनरल एंड अपोलोजाइज, कि तुम जनरल के पास जाओ और उनसे माफी मांगो, है ना। ये थे हमारे टोटल 7 क्वेश्चन, इसको एक एक करके हमने कवर किए हैं। नेक्स्ट जो सेक्शन बी है उसे हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे।